वेलकम बैक स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू टीच यूनिट नंबर फर्स्ट ऑफ क्लास 12th. टुडेज टॉपिक दैट इज इंट्राम्यूरल एंड एक्स्ट्राम्यूरल एक्टिविटीज अबाउट द मीनिंग ऑब्जेक्टिव्स एंड देयर सिग्निफिकेंस. यस्टरडे वी आर discuss about the various methods of fixtures of a tournament, like a consolation tournament, like a knockout tournament, like a league tournament. So after that we are on the next point, that is type of activities, name intramural and extramural. About the meaning of intramural activities, about the word intramural, we start from the term intramural, which is chiefly North American, derived from Latin word intramural meaning within walls, and was used to describe sports matter and content that took place among terms from within the walls of an institution or area in the year of 1840s. About the detail of detail meaning of intramural activities, about the word, this is a Latin word, intra and mural, muralis. Intra means within and muralis means walls. Hence, intramural, within the walls of an institution, means activities that performed in a particular wall of an institution of a school. So in these type of activities, no one from outside is participating in this type of competitions. The students from same institution is participated mainly in these type of activities, in these types of games. So these are called intramural activities. In simple word, we can say these competitions are the competitions which are conducted within the players of same institution. As I said, in this type of competitions, students from a same institution is allowed to participate in this competition. No student of other school can participate in these activities. Intramural competitions is one of the best means to motivate all the students of an institution for taking part in games. These activities are the most pleasurable as well as enjoyable. So mainly intramural activities kya hai, intra ka meaning hai within aur muralis ka means hai wall. वो एक्टिविटीज़ जो विद इन द वॉल ऑफ एन इंस्टीट्यूशन, जो एक इंस्टीट्यूशन, एक स्कूल या एक कॉलेज के अंदर हों, जिसमें सिर्फ वही स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकें जो उस स्कूल से हैं. नो वन फ्रॉम अदर इंस्टीट्यूशन, नो वन फ्रॉम अदर कॉलेज इज़ अलाउड टू पार्टिसिपेट इन दिस टाइप ऑफ एक्टिविटीज. सो दिस एक्टिविटी इज कॉल्ड इंट्राम्यूरल. सो कीप इन योर माइंड intra and mural. Next, move on to the objectives of intramural. These are the objectives of intramural activities: to provide recreation, to develop the feeling of cooperation, to provide opportunity to every student to take part in games and sports, to find out the talented sports persons, to develop the feeling of sportsmanship, to develop leadership qualities in students, to provide the opportunity to develop personality.
to provide opportunity to learn games and skills. So these are the objectives of intramural activities. 8 objectives are given. So one by one we are going to discuss, elaborate these points. First, that is to provide recreation. Providing recreation to the student is the main objective of intramural. Students participate in intramural activities as per their interest. Hence, they get a lot of joy, fun, and pleasure of participating in such type of intramural activities. So, to provide recreation. इन दिस टाइप ऑफ गेम्स मेनली इनमें क्या होगा, आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से जिसमें आप इंटरेस्टेड हो, जो गेम आप करना चाहते हो एज पर योर इंटरेस्ट, आप उसमें पार्टिसिपेशन कर सकते हो जिसमें आप चाहते हो, और जो गेम आपको पसंद होगी उसमें आपका जॉय, फन और आपका प्लेजर उसके साथ जुड़ा होगा. सो इस तरह की जो गेम्स हैं वो स्टूडेंट्स को बहुत पसंद आती हैं, क्योंकि वो अपनी चॉइस के हिसाब से जो अपनी एक्टिविटी या कोई गेम वो चूज़ कर सकते हैं. टू डिवेलप द फीलिंग ऑफ कोऑपरेशन. सेकंड पॉइंट, कोऑपरेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन द फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स एंड गेम. टू अचीव द टॉप पोजिशन we cannot think about winning a team in game without cooperation. Intramural activities help in developing the feeling of cooperation among students. So second point, that is to develop the feeling of cooperation, these activities help to make a coordination among the students. सो ये गेम्स क्या करेंगे मेनली, अगर अगर आप एक अच्छे प्लेयर हो, अगर आप एक अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हो अपनी गेम का, तो आपकी टीम में आपस में कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए, कोऑपरेशन होना चाहिए, तभी आप एक अच्छी जो अचीवमेंट कर सकोगे, टॉप पोजीशन ले सकोगे. कोई भी जो टीम है वो विदाउट कोऑपरेशन के नहीं जीत सकती. तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं ये आपस में एक ऑपरेशन बनाती हैं, क्योंकि आपस में स्कूल के बच्चे ही पार्टिसिपेट करेंगे, आपस में उनका मिलवर्तन ज़्यादा होगा, आपस में वो उनकी दोस्ती होगी, तो कोऑपरेशन आपस में ज़्यादा मिलेगा तो अच्छा वो आगे परफॉर्म कर सकेंगे. सो ये एक्टिविटीज़ काफ़ी हेल्प करती हैं टू डिवेलप द फीलिंग ऑफ कोऑपरेशन अमंग द स्टूडेंट्स ऑफ सेम इंस्टीट्यूशन. Third, that is to provide opportunity to every student to take part in the games. The major objective of the intramural activities is to encourage every student to take part in the sports and games. All students can take part in games and sports. Students are free to participate in these in the game of their choice. Intramural activities provide enough opportunity to all the students to take part in the games. So third point, that is to provide opportunity to every student. ये games जो हैं mainly हर एक बच्चे को encourage करती हैं कि वो take participation कर सकें, वो अपनी choice के हिसाब से कोई भी game जो वो करना चाहता है अपने interest के हिसाब से उसको choose करें. तो ये एक बहुत अच्छी जो अपॉर्चुनिटी देती है कि ताकि वो स्पोर्ट्स में आगे बढ़ सके, उनका फिजिक, उनकी फिजिकल में जो है वो आगे परफॉर्म कर सके, बेटर अपना दे सके. तो मूव ऑन टू द फोर्थ पॉइंट, दैट इज टू फाइंड आउट द टैलेंटेड स्पोर्ट्स स्टूडेंट्स. इंट्राम्यूरल आल्सो हेल्प इन फाइंडिंग टैलेंटेड स्पोर्ट्स स्टूडेंट्स. All countries of the world want to win medals at international level, such as Olympic and World Cup. German adopted the technique of catch them young. So, ये activities हैं जो intramural activities हैं, ये छुपा हुआ talent, students के अंदर जो छुपा हुआ talent है उसको बाहर निकालने के लिए एक बहुत अच्छा मौका होता है.
मेनली जो कंट्रीज हैं वो चाहती हैं कि उनकी इंटरनेशनल लेवल पे ओलंपिक गेम्स में, वर्ल्ड कप में, एशियन गेम्स में अच्छे मेडल्स आएं, अच्छे ऐसे उनके पास प्लेयर्स हों जो उनकी कंट्री को मेडल दे सकें। तो जो ये टेक्निक है कि शुरुआत से बच्चे को गेम में लगाना, ये टेक्निक जो है ये जर्मन कंट्री के द्वारा अडॉप्ट की गई टेक्निक है, जिसे कहा जाता है कैच देम यंग। उन्होंने शुरुआत पे स्कूल्स में ऐसी एक्टिविटीज़ उनको दी ताकि वो उनका जो छिपा हुआ टैलेंट है वो आगे आ सके और उसको वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे मेडल्स दिला सके। टू डिवेलप द फीलिंग ऑफ स्पोर्ट्समैनशिप, स्पोर्ट्समैनशिप इज द स्पिरिट ऑफ बीइंग हम्बल इन विक्ट्री एंड ग्रेसियस इन डिफीट। इंट्राम्यूरल कंपटीशन डिवेलप द फीलिंग ऑफ सच क्वालिटीज अमंग द स्टूडेंट्स। तो ये स्पोर्ट्समैनशिप, इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज, ये कंपटीशंस जो इंट्राम्यूरल कंपटीशंस हैं, ये स्पोर्ट्समैनशिप अमंग द स्टूडेंट्स, उनके अंदर ये फीलिंग एक स्पोर्ट्स का स्पिरिट बनाने में हेल्प करता है। टू डिवेलप द लीडरशिप क्वालिटीज इन स्टूडेंट्स, इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज ऑल्सो हेल्प इन डिवेलपिंग लीडरशिप क्वालिटीज अमंग द स्टूडेंट्स। ऑल्दो ऑल द स्टूडेंट्स डू नॉट बिकम द लीडर्स येट, इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज हेल्प इन डिवेलपिंग द लीडरशिप क्वालिटीज इन देम। तो ये इंट्राम्यूरल जो एक्टिविटीज़ हैं ये एक लीडरशिप की क्वालिटी को भी जो है वो आगे लाती हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट्स हैं स्कूल्स में कॉलेजेस में वो अपनी टीम का कैप्टन बनते हैं। वो कैप्टन बनने के बाद वो अपनी टीम को जो है वो चलाते हैं, उनको ऑर्डर देते हैं, तो एक एज अ लीडर वो सामने आते हैं। तो ये इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज़ जो हैं उनके अंदर लीडरशिप को डेवलप करने में हेल्प करती हैं। टू प्रोवाइड द अपॉर्चुनिटी टू डेवलप पर्सनैलिटी, द ऑब्जेक्टिव ऑफ दीज एक्टिविटीज इज टू प्रोवाइड द अपॉर्चुनिटी टू डेवलप द पर्सनैलिटी ऑफ स्टूडेंट्स। ये गेम्स जो हैं वो बच्चे को अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप करने में हेल्प करते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं स्कूल्स में जो डरते हैं, वो पार्टिसिपेशन नहीं करते बहुत सारी एक्टिविटीज़ में, तो वो उनका फिजिक कमज़ोर होने की वजह से या वो फिजिकली इतने फिट ना होने के कारण वो पार्टिसिपेशन नहीं करते। तो इसमें क्या है, इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज़ में बहुत सारी ऐसी गेम्स हैं जो आप चूज़ कर सकते हो अपनी चॉइस के हिसाब से। जो अपनी मान लीजिए आप फिजिकली ज़्यादा फिट नहीं हो तो आप उस हिसाब से अपनी एक्टिविटी को चूज़ करें और उसमें आप आगे जा सकते हो। तो ये जो है एक अच्छी अपनी पर्सनैलिटी को आगे आप बना सकते हो इसकी ज़रिए। टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी टू लर्न गेम्स एंड स्किल्स, इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी टू लर्न द नंबर ऑफ गेम्स, देयर स्किल्स, रूल्स, टेक्निक्स थ्रू रेगुलर प्रोग्राम ऑफ फिजिकल एजुकेशन। प्रोवाइड दीज थिंग्स येट दीज एक्टिविटीज प्रोवाइड एडिशनल अपॉर्चुनिटी टू बिकम मोर एफिशेंट इन सम गेम्स। टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी टू लर्न गेम्स एंड स्किल्स, इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज़ में क्या है कि बहुत सारी ऐसी गेम्स हैं जो इन इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज़ में आती हैं, तो बच्चे अलग अलग गेम्स में पार्टिसिपेशन कर सकते हैं। वो नए रूल्स, वो टेक्निक्स, वो गेम्स की स्किल्स अपने अंदर पैदा कर सकते हैं, वो सीख सकते हैं नई से नई गेम। तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी बच्चों को मिलती है ताकि वो अपने अंदर नई स्किल्स पैदा कर सकें। गेम्स फॉर इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज, दीज गेम्स, द गेम्स फॉर इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज शुड बी सिलेक्टेड वेरी केयरफुली। दीज एक्टिविटीज शुड बी कैपेबल फॉर ऑफ अचीविंग द गोल्स ऑफ एजुकेशन। सिलेक्शन शुड बी मेड आउट ऑफ द फॉलोइंग कैटेगरीज, जो इसमें आगे अदर कैटेगरीज आती हैं इंट्राम्यूरल एक्टिविटीज में, इनको डिवाइड किया गया है
मेजर गेम्स में, माइनर गेम्स में, रिदमिक क्रिएटिव एक्टिविटीज़ और कॉम्पिटिटिव एक्टिविटीज़ में। मेजर गेम्स में कौन सी गेम्स आएंगी, जैसे एथलेटिक, वॉलीबॉल, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, बैडमिंटन, कबड्डी, स्विमिंग, रेस्लिंग एट्सेट्रा। सो दीज आर द मेजर गेम्स। अबाउट माइनर गेम्स, सैक रेस, थ्री लेग रेस, पोटैटो रेस, खो खो एट्सेट्रा। अबाउट रिदमिक, फोक डांस, ग्रुप डांस, सोलो डांस, लेजियम, डम्बल्स एट्सेट्रा। क्रिएटिव एक्टिविटीज़, ड्राइंग, पेंटिंग, मेकिंग मॉडल्स एट्सेट्रा। कॉम्पिटिटिव एक्टिविटीज़, जूडो, कराटे, बॉक्सिंग एट्सेट्रा। सो ये जो अलग अलग टाइप्स की जो गेम्स हैं उनको इसमें शामिल किया गया है। जो फिजिकली फिट हैं, जो ज़्यादा भाग दौड़ कर सकते हैं, वो मेजर गेम्स में पार्टिसिपेट करेंगे, और जो कम कर सकते हैं वो माइनर गेम्स में करेंगे। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो डांस वगैरह, ग्रुप डांस में, सोलो डांस में पार्टिसिपेशन करना चाहते हैं, उनका इंटरेस्ट होता है, तो वो रिदमिक में पार्टिसिपेट करेंगे। कुछ बच्चे जो हैं वो फिजिकली ज़्यादा शारीरिक क्षमता नहीं होती, वो ड्राइंग, पेंटिंग, ऐसा वो अपनी चॉइस के हिसाब से कर सकते हैं। अबाउट द सिग्निफिकेंस ऑफ इंटरम्यूरल एक्टिविटीज़, क्या सिग्निफिकेंस हैं इसके। दीज एक्टिविटीज़ आर नेसेसरी टू कूल डाउन द फाइटिंग इंस्टिंक्ट ऑफ चिल्ड्रन। दीज एक्टिविटी रिफ्रेश द चिल्ड्रन एंड मेक दैम अजाइल। इंटरम्यूरल आर असेंशियल फॉर फिजिकल एंड मेंटल, इमोशनल एंड सोशल डिवेलपमेंट। These activities lay stress on moral ethical values. These activities provide maximum recreation to the students. These activities are necessary for the development of health of children. To provide the opportunity to maximum students to participate in these games, activities help in developing leadership qualities, help in hunt the talent of sports. As we are discuss later, these are the significance of intramural activities are given below. Next, move on to the next activity, that is extramural activity. The word extramural is derived from the Latin word extra and muralis. Extra means outside and muralis means walls. Extramural activities are those activities which are performed outside the walls of an institution. In extramural activities, the student of other school also participate in the sports related activities. These are also called inter-school competitions. So extramural, extra means out of your wall, outside the wall. So ye jo activities hai inme अपने स्कूल के बाहर, अपने इंस्टीट्यूशन के बाहर से भी बच्चे जो पार्टिसिपेट करेंगे, जिसे कहा जाता है एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़। ऑब्जेक्टिव ऑफ एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़, टू प्रोवाइड एक्सपीरियंस टू द स्टूडेंट्स। दीज एक्टिविटीज़ प्रोवाइड एक्सपीरियंस टू स्टूडेंट्स। दोज हु पार्टिसिपेट इन एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ बिकम टेक्निकली एंड टैक्टिकली एफिशिएंट इन रिस्पेक्टिव स्पोर्ट्स। तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं, एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़, ये स्टूडेंट्स को अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करती हैं। वो अपनी गेम्स को, अच्छी टेक्निक्स को सीखते हैं, वो आगे परफॉर्म करते हैं, वो अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं, और बच्चों के साथ कंपटीशन होने के साथ। टू डिवेलप स्पोर्ट्समैनशिप एंड फ्रेटर्निटी, अनदर इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ is to develop sportsmanship and fraternity in students. Students tend to develop the trait of sportsmanship and fraternity. ये जो activities हैं, ये sportsmanship students के अंदर पैदा करती हैं। क्यों? ताकि वो competitions और स्कूलों के साथ होने के कारण, और बच्चों के साथ compete करने के कारण, वो अपना level जान लेता है, वो आपस में कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन बनाना सीख जाता है, वो एक अच्छा स्पोर्ट्समैनशिप उसके अंदर पैदा हो जाती है, क्योंकि कंपटीशन होने के कारण वो गेम में जीतना भी सीखता है और हारना भी सीखता है। टू ब्रॉडन द बेस ऑफ स्पोर्ट्स, टू ब्रॉडन द बेस ऑफ स्पोर्ट्स इज अनदर वाइटल ऑब्जेक्टिव ऑफ एक्स्ट्रा म्यूरल। द स्टूडेंट स्कूल विच डू नॉट पार्टिसिपेट इन एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज आल्सो गेट मोटिवेटेड टू ब्रॉडन द बेस ऑफ स्पोर्ट्स।
इसके जरिए जो है स्पोर्ट्स का, खेलों का बेस, एक अच्छा बेस बनाया जा सकता है, उसको और ज़्यादा ब्रॉड किया जा सकता है। कुछ ऐसे स्कूल्स जो पार्टिसिपेट नहीं करते वो भी मोटिवेटेड होते हैं इसके ज़रिए टू प्रोवाइड द नॉलेज ऑफ न्यू रूल्स एंड एडवांस टेक्निक्स, एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ प्रोवाइड द नॉलेज ऑफ न्यू रूल्स रेगुलेशन एडवांस टेक्निक्स एंड टैक्टिक्स ऑफ स्पोर्ट्स। एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ में क्या होगा कि आपको गेम्स में जो नए रूल्स वगैरह या रेगुलेशंस चेंजेस कुछ किए गए हैं उनका आपको पता चलेगा, आप उसको सीख सकते हो नई टेक्निक्स को। अबाउट द सिग्निफिकेंस ऑफ एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़, एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी टू स्कूल्स टू शो देयर स्पोर्ट्स कैपेबिलिटी। एक्स्ट्रा म्यूरल जो एक्टिविटीज़ हैं इनके जरिए स्कूल जो है वो अपने बच्चों की क्षमता को शो कर सकता है कि उसके बच्चे गेम्स में कितना कैपेबल हैं, कहाँ तक वो जा सकते हैं, क्या परफॉर्म कर सकते हैं। एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ आर एसेंशियल फॉर मेकिंग एंड इम्प्लीमेंटिंग द प्रोग्राम्स ऑफ फिजिकल एजुकेशन फॉर एफेक्टिव, मोर इफेक्टिव। तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़, इसके जरिए फिजिकल के साथ रिलेटेड प्रोग्राम्स को बनाना और उनकी इम्प्लीमेंटेशन करना ज़्यादा आसान हो जाता है विद द हेल्प ऑफ एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़। दीज एक्टिविटीज़ एनहेंस द अपॉर्चुनिटीज़ फॉर द स्टूडेंट्स टू पार्टिसिपेट इन द स्पोर्ट्स। बच्चों को नई से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं कि ताकि वो गेम में पार्टिसिपेट कर सकें। दीज एक्टिविटीज़ आर असेंशियल टू प्रोवाइड अप्रोप्रिएट नॉलेज ऑफ न्यू टेक्निक्स ऑफ स्पोर्ट्स, नई टेक्निक्स बच्चे सीखते हैं इसके ज़रिए। थ्रू एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ द स्टैंडर्ड ऑफ स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस कैन बी एनहेंस्ड। तो अपने स्कूल में, अपने कॉलेज में, अपने इंस्टीट्यूशन में स्पोर्ट्स का लेवल को हाई करने के लिए, अपने स्पोर्ट्समैनशिप स्टूडेंट्स के अंदर भरने के लिए, उनकी परफॉर्मेंस को चेक करने के लिए, उनकी कैपेसिटी को चेक करने के लिए एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़ हमारे लिए ज़रूरी हैं, ताकि हमारे बच्चे एक अच्छे प्लेयर बन सकें, ताकि वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जाके हमारे कंट्री का नाम आगे रोशन कर सकें। तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं इंट्रा म्यूरल और एक्स्ट्रा म्यूरल एक्टिविटीज़, ये आर आई थिंक वेरी एसेंशियल फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ आ स्कूल और आ इंस्टीट्यूशन। सो दीज आर वेरी हेल्पफुल एक्टिविटीज़ फॉर मेकिंग गुड प्लेयर्स।